क्या आप जानते हैं कि आप कितने खास हैं? आप स्वाभाविक रूप से एक भरोसेमंद व्यक्ति हैं। आप दूसरों को समझने और उनकी देखभाल करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। चाहे वह आपका दोस्त हो, जीवन साथी, माता पिता, बच्चे या भाई बहन, आप हमेशा उनके लिए मौजूद रहते हैं। आपकी उम्र चाहे जो भी हो, आप हमेशा कम उम्र के दिखते हैं। आपकी सुंदरता का ख्याल रखना आपके लिए स्वाभाविक है और इसलिए आपको प्रशंसा मिलना आम बात है। लेकिन जब आप जो चाहते हैं वह हासिल नहीं कर पाते, तो आप हतोत्साहित और निराश हो जाते हैं। याद रखें, हर चुनौती एक नया अवसर है। खुद पर विश्वास रखें और आगे बढ़ें।